राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका बीटॉक्स में। दोस्तों आज इंक्रीज इंग्लिश टाइपिंग स्पीड की डे 10 है और आज आपकी टाइपिंग टेस्ट होने वाली है। तो आज की टाइपिंग टेस्ट आपको जरूर देना है दोस्तों। तो टाइपिंग टेस्ट देने से पहले सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको टाइमर सेट करना है मोबाइल में, और आपको देखना है कि जब आप एक पैराग्राफ को टाइप कर लेते हो, जो मैं अभी टाइप करूंगा, तो उस पैराग्राफ को आप कितने समय में टाइप कर लेते हो और नेक्स्ट फिर उसी सेम पैराग्राफ को कितने टाइम में आप टाइप कर लेते हो, और देखना कि आपका कितना टाइम बचता है, जिससे आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ेगी। तो आज की क्लास लास्ट होने वाली है और इसके बाद से आपको क्या करना है कि कोई भी वेबसाइट जो टाइपिंग टेस्ट होती है उसे आप फॉलो कर सकते हो। तो जो मैं आज टाइप कर रहा हूं उसे आप देखो। और आज की क्लास में दोस्तों हम लोग कॉमा और फुल स्टॉप का ज्यादा यूज करेंगे, क्योंकि इसी का ज्यादा उपयोग होता है। मैंने दोस्तों पैराग्राफ को टाइप कर दिया। इसे आपको टाइपिंग करना है दोस्तों, और जैसे मैंने बताया है उसी तरह आपको फॉलो करना है। और बेस्ट विशेष दोस्तों आगे की एग्जामिनेशन के लिए, जो टाइपिंग की एग्जामिनेशन होगी। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।